सर्व विशुद्ध ज्ञानाधिकार है, होते अनन्य अपने अपने गुणों से, उत्पद्यमान सब द्रव्य युगों युगों से। जो पीली माव मृदुता तजता न सोना, लो कुंडलादिमय ही लसता सलोना। वो जीव लक्षण अनन्य स्वचेतना है जीव जीवित तभी जिन देशना है। एवं अजीव अपने गुण परययों से, जीते त्रिकाल चिर से निज लक्षणों से। उत्पन्न जो न परकीय पदार्थ से है, आत्मा अतः न पर कार्य यथार्थ से है। उत्पन्न भी कर रहा पर को नहीं है, आत्मा अतः कि पर कारण भी नहीं है। करता हमें विदित हो लख कर्म को है, करता लखों की अनुमानित कर्म ही है। कर्ता व कर्म इनकी विधि बोलती है, ऐसी कहीं न मिलती दृग खोलती है। आत्मा विमोह वश ही निज को विसारा, उत्पन्न हो विनशता अघभाव द्वारा। रागादिमान इस चेतन का सहारा, ले कर्म भी उपजता मिटता विचारा। एवं परस्पर निमित्त बने सकाम, रागी व कर्म बंधते बनते गुलाम। संसार का तब प्रवाह अबाध भाता, रागादि भाव मिटता भवनाश पाता। मोहादि से यदि प्रभावित हो रहा है, आत्मा अरे स्वयं के प्रति सो रहा है। मिथ्यात्व मंडित असंयत है कहाता, अज्ञान जन्य दुख की वह गंध पाता। होता न लीन उदयागत कर्म में है, ज्ञानी वही निरत आत्म धर्म में है। शीघ्रातिशीघ्र मुनि केवल ज्ञान दर्शी, होता विमुक्त भव से शिव सौख्य स्पर्शी। मक्खी बना मुदित मानस हो मलों में, है मूर्ख मूढ़ रमता विधि के फलों में। साक्षी बनान विधि के फल भोगता है, ज्ञानी वशी न तजता निज योगता है। निश्चिंत हो निडर हो निज को निहारे, निर्दोष वे निरपराधक साधु प्यारे। आराधना स्वयं की करते सुहाते, न तो स्वयं न पर को डरते डराते। हे भव्य पूर्ण पढ़ भी जिन दिव्य वाणी, त्यागे अभव्यपन को न अभव्य प्राणी। मिश्री मिला पय पिला कर हा अही भी, क्या काल कूट तजता जग में कभी भी। निर्वेग भाव मुनि होकर धारता है, जो मात्र कर्म फल मौन निहारता है।
साता रहो सुखद दुखद हो असाता, ज्ञानी उन्हें न चखता यह साधु गाथा। संभोगते न करते विधि को कदापि, ज्ञानी समाधि रते हो मुनि वे अपापी। पै पाप पुण्य विधि बंधन के फलों को, हैं जानते न मन हो उनके पदों को। दृष्टा बने युगल लोचन देखते हैं, ना दृश्य स्पर्श करते नहीं हर्षते हैं। ज्ञानी अकारक अवेदक जानता है, त्यों बंध मोक्ष विधि को तज मानता है। विख्यात लोक मत है सुर मानवों का, निर्माण विष्णु करता पशु नारकों का। स्वीकारते श्रवण चूंकि चराचरों को, आत्मा जगाय जग जंगम जंतुओं को। माना कि एक मत में वह विष्णु करता, आत्मा रहा इतर में जग जीव करता। दोनों समाश्रमण लौकिक वादियों में, पाया न भेद फिर भी इन दो मतों में। हाँ मोक्ष की महक ही इनमें न आती, कर्तृत्व की विषम गंध सही न जाती। कोई विशेष इनमें नहीं भेद भाता, ऐसा सुनो समय सार सदैव गाता। मेरे खरे धन मका परिवार आदि, पी मोह मध्य बकता व्यवहारवादी। लेते विराम मुनि निश्चय का सहारा, गाते सदा न पर का अणु भी हमारा। कोई यहाँ पुरुष है कहते हमारे, ये देश खेतपुर गोपुर प्रांत प्यारे। ये वस्तुतः न उनके बनते कदापि, व्यामोह से जड़ प्रलाप करे तथापि। है काय भिन्न पर जानत भी अमानी, शुद्धोपयोग तज के यदि काश ज्ञानी। मानी मदीय तन है इस भांति बोले, मिथ्यात्व पानियम से भव बीच डोले। ऐसा विचार पर को अपना न मानो, और राग त्याग पर को पर रूप जानो। कर्तृत्ववाद धरते इन दो मतों को, मिथ्यात्व मंडित लखो उन पामरों को। आत्मा सदा मिट रहा निज परययों से, शोभे वही ध्रुव किन्हीं ध्रुव सद्गुणों से। एकांत है यह नहीं ध्रुव दृष्टि द्वारा, करता वही इतर पर्याय दृष्टि द्वारा। पर्याय से मिट रहा गुण से नहीं है, आत्मा त्रिकाल ध्रुव भी रहता वही है। एकांत है नहीं वही ध्रुव भाव द्वारा, भोक्ता निराक्षणिक पर्यय भाव
द्वारा। भोक्ता वही न बनता बन कर्म करता, यों बौद्ध लोक कहते निज धर्म हरता। सिद्धांत जो कि क्षण भंगुरवादियों का, उद्भ्रांत है वितथ मात्र कुदृष्टियों का। भोक्ता निराबस निराबन जाय करता, सिद्धांत बौद्ध यह है अघ कार्य करता। जो भी सहर्ष इसका गुण गीत गाते, सद्धर्म से सरकते विपरीत जाते। मिथ्यात्व की प्रकृति पापिन जो कहाती, मिथ्यात्व मंडित हमें यदि है कराती। तो कारिका वह बनी कि अचेत ना हो, स्वीकार किंतु नहीं वो जिन देशना को। सम्यक्त्व की प्रकृति पुद्गल को सुहाती, सम्यक्त्व मंडित हमें यदि है कराती। तो कारिका वह बनी कि अचेत ना हो, स्वीकार पैन यह है जिन देशना को। किम वा कहो यदि निजातम ही जड़ों को, मिथ्यात्व रूप करता इन पुद्गलों को। मिथ्यात्व पात्र फिर पुद्गल ही बनेगा, आत्मा त्रिकाल फिर शुद्ध बना तनेगा। आत्मा तथा प्रकृति ये मिल के जड़ों को, मिथ्यात्व रूप करते इन पुद्गलों को। ऐसा कहो यदि तदा जड़ के दलों का, दोनों ही स्वाद चख ले विधि के फलों का। आत्मा तथा प्रकृति भी न कभी जड़ों को, मिथ्यात्व रूप कहते इन पुद्गलों को। ऐसा कहो तदपि पुद्गल ही हुआ है, मिथ्यात्व क्या मत त्वदीय नहीं हुआ है। अज्ञान का सदन पुद्गल कर्म द्वारा, होता विबोध घरे आत्म पूर्ण प्यारा। है कर्म से विवश होकर गाढ़ सोता, है कर्म के वश सुजागृत पूर्ण होता। पाकर्म के फल अतीव सदैव रोते, मिथ्यात्व मंडित असंयत जीव होते। हैं डूबते भव पयोनिधि में दुखी हैं, होते कभी क्षणिक पा सुख को सुखी हैं। आत्मा शुभाशुभ कभी पशु योनियों में, पाता निवास कुछ काल सुरालयों में। है कर्म ही नरक में इसको गिराता, संसार के विपिन में सबको भ्रमाता। जो भी करे कर्म ही करता कराता, संसार का रचयिता बस कर्म भाता। ऐसा ही सांख्य मत सा यदि तू कहेगा, आत्मा अकारक रहा भव क्या रहेगा। स्त्री वेद को पुरुष वेद सदैव चाहे, पुन वेद को नियम से तिय वेद चाहे।
आचार्य की परम पूत परंपरा है, जो जैन से जब की स्वीकृत सुंदरा है। लो बार बार हम तो कहते इसी से, है ब्रह्मलीन सब जीव सदा रुचि से। है कर्म कर्म भर को बस चाहता है, आत्मा जिसे सतत मात्र निहारता है। होती विनष्ट पर से पर को मिटाती, एकांत से प्रकृति ही नव जन्म पाती। भाई अतः प्रकृति भी परघात वाली, है सर्वसम्मत रही जड़गात वाली। आत्मा रहा अमर वो मरता नहीं है, अमारता न पर को कहना सही है। तो कर्म कर्म भर को बस मारता है, यो मात्र सांख्य मत आशय धारता है। ऐसा ही सांख्य मत से यदि बोलते हो, साधु हुए अमृत में विष घोलते हो। रागादि का करण ही बन जाय करता, तो सर्वथा सकल जीव बने अकर्ता। आत्मा मदीय करता निज को निजी से, ऐसा त्वदीय मत स्वीकृत हो सदी से। तो भी रहा मत नितांत असत्य तेरा, कूटस्थ नित्य निज में नहीं हेर फेरा। है एक हेतु इसमें सुन एहि तैसी, आत्मा रहा अमर नित्य असंख्य देशी। वो एक सान घटता बढ़ता नहीं है, ऐसा रहा कथन आगम का सही है। हो केवली समुद्घात त्रिलोक व्यापी, आत्मा प्रमाण तन के तन में तथापि। ऐसी दशा फिर भली उसको बढ़ाता, वो कौन सक्षम उसे क्रमशः घटाता। आत्मा त्रिकाल यदि ज्ञायक ही रहा हो, वैराग्य राग किसको कब हो कहाँ हो। आत्मा कथनचित अतः विधि से सरागी, हो बोध धाम तज राग बने विरागी। पंचेंद्री के विषय चेतन से परे हैं, सम्यक्त्व बोध व्रत से नहीं वे भरे हैं। हे साधु चेतन अचेतन का तथापि, कैसा विघात करता नहीं वो कदापि। दुष्टाष्ट कर्म शुचि चेतन से परे हैं, सम्यक्त्व बोध व्रत से नहीं वे भरे हैं। हे साधु चेतन अचेतन कर्म का भी, कैसा विघात करता नहीं वो कदापि। काया अचेतन निकेतन हो तभी है, सम्यक्त्व बोध व्रत से नहीं वो बनी है। हे साधु चेतन अचेतन काय का भी, कैसा विघात करता नहीं हा कदापि। विज्ञान चारित सुदर्शन ये भले ही,
सम्मोह के वश मिटे क्षण में टले ही। होता न घात पर पुद्गल का इसी से, गाता यही समय सार सुनो रुचि से। ज्ञानादि दिव्य गुण आत्म में अनेकों, दिखे परंतु पर पुद्गल में न देखो। सम्यक्त्व की मुनि विराग पराग पीते, पीते न राग विष सो चिरकाल जीते। है जीव की यह अनन्य विभाव वाली, सम्मोह रोष रति की दुखदा प्रणाली। रागादि ये इसलिए जड़ में नहीं है, हे साधु तेल मिलता तिल में सही है। भाई बना न सकता पर के गुणों को, कोई पदार्थ कहते जिन सज्जनों को। प्रत्येक द्रव्य अपने अपने गुणों से, उत्पन्न हो लस रहे कि युगों युगों से। शिल्पी स्वयं मुकुट आदिक को बनाते, होते न तन्मय नहीं पर रूप पाते। मोहादि कर्म करता रहता निराला, आत्मा कभी न तजता निज चित्तशाला। हस्तादि से मुकुट आदिक को बनाते, शिल्पी न शिल्पमय किंतु हुए दिखाते। है जीव कर्म करता निज इंद्रियों से, तादात्म्य पै न रखता उन पुद्गलों से। शस्त्रास्त्र शिल्प करने गहता अनेकों, शिल्पी न तन्मय बना वह भिन्न देखो। स्वीकारता यद्यपि कर्म तथापि पापी, आत्मान कर्ममय आप बना कदापि। है शिल्प कार्य करता धन धान्य पाता, शिल्पी अनन्य बनता नहीं अन्य भाता। नाना प्रकार फल भोग शुभाशुभों के, आत्मा न पुद्गल बना निज बोध खो के। आत्मा कुकर्म करता फल चाखता है, ऐसी अवश्य कहती व्यवहारता है। पै भोगता व करता परिणाम को ही, ऐसा सुनिश्चय कहे सुन ये विमोही। मैं कुंडलादिक करूं मन भाव लाता, शिल्पी उसी समय तन्मय हो सुहाता। रागादि भाव करता जब जीव ऐसा, तद्रूप आप बन जाए तदीव ऐसा। ऐसा विकल्प करे आकुल हो उठेगा, शिल्पी सुनिश्चित दुखी बन वो मिटेगा। रागाभिभूत बनना निज भूल पाता, जो जीव दुखमय हो प्रतिकूल जाता। दीवार के वश नहीं खटका सफेदी, दीवार भिन्न वह भिन्न स्वयं सफेदी। है ज्ञेय ज्ञेय वश ज्ञेय प्रकाशता है,
वो ज्ञान ज्ञान रह ज्ञायक भासता है। दीवार के वश नहीं खटका सफेदी, दीवार भिन्न वह भिन्न स्वयं सफेदी। है दृश्य दृश्य वश दृश्य दिखा रहा है, आत्मा सुदर्शक सुदर्शक भा रहा है। दीवार के वश नहीं खटका सफेदी, दीवार भिन्न वह भिन्न स्वयं सफेदी। त्यों त्याज्य त्याज्य कर त्याग न तन्मयी है, साधु स्वयं सहज संयत संयमी है। दीवार के वश नहीं खटका सफेदी, दीवार भिन्न वह भिन्न स्वयं सफेदी। श्रद्धेय के वश नहीं समदृष्टि वाला, साधु स्वदृष्टि वश ही समदृष्टि वाला। ऐसे विबोध व्रत दर्शन तीन प्यारे, होते सुनिश्चय सदा अघहीन सारे। संक्षेप में अब सुनो व्यवहार गाथा, सन्मार्ग साधक सुनिश्चय का विधाता। चूना निसर्ग धवला शशि सी सुहाती, दीवार को जल रंग यही दिलाती। विज्ञान से विशद विश्व सुजानता है, ज्ञाता बना सहज भाव सुधारता है। चूना निसर्ग धवला शशि सी सुहाती, दीवार को उजल रूप यही दिलाती। आलोक से सकल लोक अलोक देखा, दृष्टा बना विमल दर्शन पासुरेखा। चूना निसर्ग धवला शशि सी सुहाती, दीवार को उजल रूप यही दिलाती। यो जान मान पर को पर रूप ज्ञानी, है त्यागता व भजता निज रूप ध्यानी। चूना निसर्ग धवला शशि सी सुहाती, दीवार को उजल रूप यही बनाती। जीवादि तत्व भर में रख पूर्ण आस्था, सम्यक्त्व धारक चले अनुकूल रास्ता। ज्ञानादि जो न निज की करते उपेक्षा, भाई तथापि पर की रखते अपेक्षा। सिद्धांत में बस यही व्यवहार माना, सर्वत्र यो समझना भव पार जाना। अज्ञान से विगत में निज भाव बाना, भूला किया अशुभ या शुभ भाव नाना। शुद्धात्म को सजग हो उनसे छुड़ाना, माना प्रतिक्रमण आज उसे निभाना। भावी शुभाशुभ विभाव विकार देखो, होंगे प्रमाद वश आत्म में अनेकों। आत्मा स्वयं यदि उन्हें निज से हटाता, है प्रत्याख्यान वह है सुख का विधाता। तत्काल जो कलुष राग तरंग माला, है जल
जन्मती हृदय में दुख पूर्ण हाला। विज्ञान से बस उसे झट से हटाना, आलोचना वह रही प्रभु का बताना। जो प्रत्याख्यान करता रुचि संग साता, साधु प्रतिक्रमण धार सदा सुहाता। आलोचना सरसी में डुबकी लगाता, चारित्र निश्चय जिसे शिर में नवाता। निंदामयी स्तुतिमयी वचनावली है, चैतन्य शून्य जड़ पुद्गल की कली है। हो रुष्ट तुष्ट उसको सुन मूढ़ ऐसा, मैं निंद्य पूज्य खुद हूँ कर भूल ऐसा। जो शब्द रूप ढल पुद्गल द्रव्य भाता, बोला मुझे न कुछ भी मुझसे न नाता। है मूढ़ क्यों न इस भांति विचारता है, क्यों रोष तोष कर होश विसारता है। वो शब्द हो अशुभ हो शुभ हो सुनो रे, ऐसा कभी न कहता कि मुझे गुणों रे। जो कर्ण का विषय मात्र बना हुआ है, होता गृहीत न स्वतंत्र तना हुआ है। वो रूप हो अशुभ हो शुभ हो लखो रे, ऐसा कहे न कि मुझे दृग से लखो रे। वो नेत्र का विषय मात्र बना हुआ है, होता गृहीत न स्वतंत्र तना हुआ है। वो गंध हो अशुभ या शुभ सूंघ लेना, ऐसा कहे न कि मुझे कुछ मूल्य देना। पैनासिका विषय केवल वो बनी है, आती नहीं पकड़ में यह तो सही है। ऐसा तुम्हें न कहता रस वो कदापि, चाखो मुझे अशुभ या शुभ हो तथापि। जिह्वेन्द्र का विषय हो पर स्वाश्रयी है, आता नहीं पकड़ में न पराश्रयी है। बोले न स्पर्श की शुभाशुभ यों किसी से, संस्पर्श तू कर मुझे कर से रुचि से। पै स्पर्श स्पर्श रहता वश में न आता, हो काय का विषय वो पर भिन्न भाता। जानो हमें गुण शुभाशुभ ये कदापि, ऐसा न बाध्य करते तुमको अपापी। वे बुद्धि के विषय मात्र बने हुए हैं, होते नहीं वश स्वतंत्र तने हुए हैं। अच्छे बुरे सब पदार्थ हमें पिछानो, ऐसा कभी न कहते कि हमें सुजानो। वे बुद्धि के विषय मात्र बने हुए हैं, होते नहीं वश स्वतंत्र तने हुए हैं। यों ताव की पकड़ से रह मूढ़ रीता, जीता पिपासु बन साम्य सुधा न पीता।
संभोग का रसिक मात्र परानुरागी, विज्ञान से विरत है विधि से सरागी। आए हुए उदय में विधि के फलों को, आत्मीय मान चखता जड़ के दलों को। मोही नवीन विधि के दुख बीज बोता, खोता विवेक चिर और भव बीच रोता। आए हुए उदय में विधि के फलों को, है भोगता तज कुधि निज में गुणों को। मैंने किया यह सभी जब मान लेता, मोही नवीन दुख को पुनि मांग लेता। आए हुए उदय में विधि के फलों को, जो भोगता तज कुधि निज के गुणों को। मोही दुखी यदि सुखी नित हो रहा है, हा दुख बीज विधि के पुनि बो रहा है जानता स्वपर को न कभी निजी से, वो शास्त्र ज्ञान नहीं हो सकता इसी से। पै शास्त्र शास्त्र जड़ केवल नाम पाता, पै ज्ञान ज्ञान बस चेतन धाम भाता। ये शब्द ज्ञान नहीं हो सकते इसी से, वे जानते न पर को निज को निजी से। पै शब्द शब्द पर पुद्गल है निराला, पै ज्ञान ज्ञान बस चेतन है निहाला। रे रूप ज्ञान नहीं है जिन्हें बताते, वे क्योंकि आप पर को नहीं जान पाते। तो रूप रूप जड़ कूप निरा निरा है, और ज्ञान ज्ञान जग भूप निरा खरा है। ना जानता वह कभी कुछ भी यतः है, रे वर्ण ज्ञान नहीं हो सकता अतः है। हो वर्ण वर्ण यह वर्णन वर्ण का है, हो ज्ञान ज्ञान मत दिव्य जिनेन्द्र का है। जो जानता न कुछ भी जड़ की निशानी, है गंध ज्ञान नहीं है यह वीर वाणी। हो गंध गंध भर ही यह गंध गाथा, हो ज्ञान ज्ञान ध्रुव जीवन संग नाता। ना जानता रस कभी रस को यतः है, होता न ज्ञान रस वो रस ही अतः है ज्ञान भिन्न रस भिन्न निरे निरे हैं। ऐसा कहे जिन हुए अघ से परे हैं, वो स्पर्श ज्ञान है नहीं कहते यमी है जानता स्वपर को न यही कमी है। हो स्पर्श स्पर्श भर हो जड़ मात्र न्यारा, हो ज्ञान ज्ञान गुण चेतन पात्र प्यारा। ना कर्म जान सकता कुछ भी यतः है, वो कर्म ज्ञान नहीं हो सकता अतः है कर्म कर्म पर पुद्गल धर्म वाला,
है ज्ञान ज्ञान शुचि चेतन धर्मशाला। धर्मास्तिकाय वह ज्ञान नहीं अतः है, वो जानता स्वपर को न कभी यतः है। धर्मास्तिकाय वह भिन्न सदा रहा है ज्ञान भिन्न मतयों जिनका रहा है। होतान ज्ञान यह द्रव्य अधर्म ज्ञाता, औचित्य है न कुछ भी वह जान पाता। अत्यंत भिन्न चिर द्रव्य अधर्म भाता, है ज्ञान भिन्न पर से रखता न नाता। वो काल ज्ञान नहीं हो सकता अतः है, वो काल जान सकता कुछ भी यतः है। पै काल काल जड़ ही चिरकाल भाता, लो ज्ञान ज्ञान मणिमाल निहाल साता। आकाश जान सकता कुछ भी नहीं है, आकाश ज्ञान नहीं हो सकता सही है। आकाश भिन्न यह ज्ञान विभिन्न प्यारा, देते जिनेश जग को उपदेश सारा। होतान ज्ञान यह अध्यवसान सारा, वो जानता न कुछ भी जड़ का पिटारा। बोले जिनेश वह अध्यवसान न्यारा, चैतन्य धाम यह ज्ञान प्रमाण प्यारा। है जानता सतत जीव अतः प्रमाणी, है शुद्ध ज्ञान धन ज्ञायक पूर्ण ज्ञानी। होतान ज्ञान उस ज्ञायक से निराला, जैसा अनन्य इस दीपक से उजाला। विज्ञान संयम सुदर्शन है सुहाता, औ द्वादशांग श्रुत पूर्ण वही कहाता। विज्ञान साधुपन धर्म अधर्म भी है, ऐसा सदैव कहते बुध ये सभी हैं। आत्मा अमूर्त वह मूर्त कभी नहीं है, आहार ग्राहक अतः बनता नहीं है। आहार मूर्त जड़ पुद्गल धर्म वाला, पीते मुनीश कहते शिव शर्म प्याला। होता सदोष गुण है पर द्रव्य ग्राही, ऐसा सदा समझते शिव राह राही। निर्दोष आत्म गुण निश्चय से किसी को, पै त्यागता न गहता गहता निजी को। ना तो चराचर सजाति विजातियों को, जो छोड़ती न गहती पर वस्तुओं को। आदर्श सी विमल निर्मल चेतना है, पूजूं उसे विनशती चिरवेदना है। ये दिखते जगत में मुनि साधुओं के, हैं भेष नैक विधि भी गृहवासियों के। वे अज्ञ मूढ़ इनको जब धारते हैं, है मोक्ष मार्ग यह यों बस मानते हैं।
पर्याप्त केवल नहीं तन नग्नता है, तू मान पंथ शिव का निज मग्नता है। होते निरीह तन से अरिहंत तातय, चारित्र बोध दृगलीन स्वगीत गाते। पाखंडी लिंग गृहलिंग धरो तथापि, वो मोक्ष मार्ग नहीं हो सकता कदापि। तीनों मिले चरित दर्शन बोध सोही, है मोक्ष मार्ग कहते जिन वीत मोही। सागार और अनगार पदानुराग, वाकाय से मनस से झट त्याग जाग। सम्यक्त्व बोध व्रत में शिव पंथ में ही, भाई विहार कर तो सुख हाथ में ही। ध्याओ निजात्म नित ही निज को निहारो, अन्यत्र छोड़ निज को न करो विहारो। संबंध मोक्ष पथ से अविलंब जोड़ो, तो आपको न मन हो मम ये करोड़ों। गार्हस्थ्य लिंग भर में मुनि लिंग में ही, जो मुग्ध साधक रहा बहिरंग में ही। अज्ञात ही समय सारे उसे रहेगा, संसार में भटकता दुख ही सहेगा। दो द्रव्य भावमय लिंग नितांत पाए, जाते विमोक्ष पथ में व्यवहार गाए। पैलिंग का न शिव के पथ में सहारा, आत्मा अलम सहज निश्चय ने पुकारा। साधु स्वयं समय सार सुना सुनाता, सारांश सादर सदा गुणता गुणाता। पीता सदा समय सार सुधा सुधारा, सानंद शीघ्र तिरता भव सिंधु धारा। इस प्रकार गाथा क्रमांक 330 से 439 तक सर्व विशुद्ध ज्ञानाधिकार का वर्णन पूर्ण हुआ। गुरु स्मृति। हे कुंद कुंद गुरु कुंदन रूप धारी, स्वीकार हो कृति तुम्हें कृति है तुम्हारी। दो ज्ञान सागर गुरो मुझको सुविद्या, विद्यादि सागर बनूं तज दूं अविद्या। इस प्रकार संपूर्ण ग्रंथराज समयसार जी का समापन हुआ।